हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास रेडमी का फ़ोन है और दोस्तों रेडमी के फ़ोन में ना आपको एक प्रॉब्लम आता है। जब भी आप लोग यहाँ पर अपने फ़ोन में ब्लूटूथ से कोई भी ईयरबड वगैरह कनेक्ट कर रहे हैं, तो कनेक्ट हो जाता है बट आपको ईयरबड में आवाज़ सुनाई नहीं देता है। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे, इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना होगा, जो भी ईयरबड आप कनेक्ट कर रहे हैं, उसको ना आपको एक बार अपने फ़ोन से एक बार डिस्कनेक्ट करना होगा और दोबारा से उस ईयरबड को आपको कनेक्ट करके देखना है। अगर इससे जो है प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है, मतलब कि अगर कनेक्ट भी नहीं हो रहा है, अगर कनेक्ट होने के बाद आवाज़ फिर से सुनाई नहीं दे रहा है, तो आपको उसको अनपेयर कर लेना है। अनपेयर करने के बाद आपको दोबारा से पेयर करना होगा। पेयर करेंगे तो इस बार आपको जो है प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर ऐसा करने के बाद भी आपको प्रॉब्लम आता है, तो दोस्तों उस कंडीशन में आपको यहाँ पर अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे जाना है और नीचे में आपको यहाँ पर सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों सिस्टम वाले ऑप्शन में आप लोगों को क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को रीसेट ऑप्शन देखने को मिलता है। तो रीसेट वाले ऑप्शन में आपको क्लिक करना है दोस्तों, और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर रीसेट ब्लूटूथ एंड वाईफाई का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग क्लिक करें और अपने फ़ोन में सबसे पहले ब्लूटूथ की सेटिंग्स यहाँ पर रीसेट कर लें। तो इस तरीके से करेंगे, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन में फिर से ब्लूटूथ को ऑन करना है और जो भी डिवाइस है आपका ब्लूटूथ ईयरबड, तो आप लोग उसको कनेक्ट करें तो आसानी से कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ पर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।